करो कैसे हो यारो। तो अभी मैं वीआर पहन के आता हूँ। इस बारी मैं आंखों वाला वीआर और ये वाला वीआर दोनों पहन के आऊंगा। तो 3 2 guys, I am with VR. There was the VR. तो गाइस अभी ये रहा VR। ओके ये देखिए ये रहा VR। तो अभी इसे उतारते हैं गाइस क्योंकि मैंने आपको दिखा दिया। तो अभी इस VR को तो मैंने रख देता हूँ अपने ये वाले VR को। एंड ये देखिए मारो डबल तो देखो इसके लिए यहाँ पर मैंने ना एक स्टैंड बना रखा है ऐसे, यहाँ से ऐसे पकड़ने के लिए ये दूसरी साइड पे। तो अभी जस्ट इसे उतारता हूँ इन 3 2 and एक सेकंड। ओ वेयर वाज द VR। इस बार वैक्सीन दूंगा रख के आ चुका हूँ। तो अभी हम खेलने वाले pocky.com पे। यहाँ पर लेते हैं pocky.com लेट्स प्ले। मैं एक वेब सीरीज बनाने की सोच रहा हूँ पोकी पे। तो हर रोज उस वेब सीरीज को खेलेंगे। पहले तो आज मैं एक वेब सीरीज बनाने की सोच रहा हूँ। पहले लेते हैं सबवे सर्वर। इतने दिन हो गए सबवे सर्वर नहीं खेली। इतने दिन से वीआर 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 खेल रहे हैं। हाइड ए भाई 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 आराम से रुक जा भाई। भाई मेरा सिस्टम चल रहा है। हाँ मेरा सिस्टम चल रहा है। कैमरा ठीक कर लूँ पहले तो। ओके थोड़ी देर में यही खेलूंगा फिर बाद में करूंगा क्योंकि माइंड ऐसी लाइक कितना किलू है पता नहीं क्यों। We are the numbers 7 connect point. Normal point ओके तो माइंड फ्रेश हो चुका है। तो अभी हम खेलेंगे फाइनली। अब मैं ये वाली गेम खेलूंगा। एक सेकंड गाइस कुछ हो गया है काम। एक सेकंड के लिए वीडियो 1 सेकंड के लिए पॉज कर रहा हूँ। एंड यो गाइस तो अभी हम 1 सेकंड चार्जर लाऊं अभी लगाता हूँ। माइंड फ्रेश करना है थोड़ा। तो अभी भाई आराम से यार। हाँ तो अब खेलते हैं गेम को। ओके तो खेलते हैं गाइस। हम हरिद्वार जाएंगे गाइस। हम कुछ करेंगे क्या। ओके तो अभी हम खेलते हैं। तो ओके टॉप टू चीपर फ्री साइड अमोन बहुत मैं भी अपना एक व्लॉग चैनल खोलूंगा। करण मैं भी अपना एक व्लॉग चैनल खोलूंगा। एक 5 हो गया हमें 7 का बोलने पर चले जा। ओ हैक मिल गया अपना। चलो भाई हैक मिल गया आज का। बस ऐसे ही करते रहना अब। ये बेटे जीत के पहला राउंड ही। ओके तो अभी ये मजा आया मेरे को पहला राउंड जीत के। ओके तो अब खेलते हैं। जब आप ज्यादा खाना खा लेते हो ऑब्वियसली आपको अपना पेट अंदर से निकले गैस पास करते तब ऐसे ही साउंड आता है। करण क्या बोल रहा है अश्लील वर्गर कहीं के।
अश्लील वल्गर कहीं के। ए मतलब नहीं पता तो मत बोला कर। ए पता है ना। Anyway, so let's draw and draw. Black top, which perfect sign. I'm on a back for you. ओके, आपने मेरा हैक पहले ही लगा रखा है क्या? मेरे को यही हैक पसंद है अपना। अभी भी देखो, अब नीचे आया है ये बंदा भी ना अब नीचे आया है नॉर्मली। ये कौन सी स्किन खुल गई है? मेरी घूमने वाली चेयर है वैलोरेंट की ऐड है भाई। लेकिन मैं शायद एलन वाला क्योंकि मेरे पास थोड़ा और हेलो ओपन किस टाइम तक आओगे आप? अच्छा सब्जी वब्जी ना बनाओ, शाम में बना दी। अच्छा ठीक तुमसे मेरा आज की वीडियो भी लेट टाइम वैसे कितने मिनट की वीडियो हुई ऑलरेडी बहुत वीडियो हो चुकी है तो चलो अश्लील वर्ग कहीं के। चलो वीडियो के बारे में मम्मी देख ना मेरे को क्या कह रहा है। मम्मी पता है क्या कह रहा है? वॉशरूम तो उसमें साउंड इफेक्ट आया था कुछ वो तो बनाऊंगा ही, फनी तो बनाऊंगा ही। ब्लैक टॉप पूची पुडिंग साइन कुछ गंदा था इसलिए मैंने इसको बोल दिया ताकि सीख जाए। मेरे को वल्गर कह रहा था। ओके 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 हैक here we go again. Black top Gucci perfect psych. I'm on a back for you. थोड़ा और नीचे ये सही हुआ अभी। क्या दर्द हुआ आज मैं एक गेम खेलने वाला था जिसका नाम था मेक इट मीम। कितनी देर की होगी वीडियो? 7 मिनट। हाँ मेक इट मीम मैं खेलने वाला था। ये रहा मेक इट मीम। देखते हैं क्या है इस गेम में ऐसा जो मीम मीम बोल रहे हैं। मैच पॉइंट ये क्या है? ये क्या है भाई? क्या है? ये कौन सा रन अवे? यार पता नहीं। नेक्स्ट ये कैसा सब मीम ला रहे हैं यार। एम बड़ी मेरे को नहीं पता कैसे होता है ये। देखते ना वही गेम फिर भी देखते दाब हो जाएगा। अच्छा मीम क्या ला रही है पता भी नहीं है इन मीम का मतलब। तो अब हम खेलेंगे मंकी मार्ट। इसका नाम मंकी मार्ट है। हाँ तो ये गेम शायद मैंने थोड़ी सी खेली हुई है पता नहीं क्या है। जल्दी मेरे वर्कर्स हैं यहाँ पर इनको बहुत काम करते हैं। क्या बेड़ो अच्छा टोकरी में लेके आ रहे हैं वो। अबे नुबड़े उसको एक और चाहिए चुपचाप
कोई परेशानी ना आए। ले यस सॉरी। ये 40 रुपये रिपोर्ट की होगी। ओए काम करो, काम कर। सो रहा है, हमारे होटल में सो रहा है। देख मालिक को काम करना पड़ रहा है आज के दिन ये देखो यार, जल्दी से यार वो लो, केले लो, जल्दी केले लाओ और कुछ नहीं काम है भाई। कैसे तो अब आना चालू हुआ है या बढ़िया ऐड ला रही है हैं? हमारे तो ये ऐड आ रही है यहाँ पर। और ये क्या हो गया भाई? ओए भाई यार काम कर भाई। ले भाई दो पैसे। ओहो तू पैसों की खान आपका पैसों की खान आएगी। कितनी देर की होगी? 12 मिनट की। लास्ट 1 मिनट करते हैं भाई। ओ आज तो इसको पूरा टारगेट करा करके जाएंगे भाई। टारगेट पूरा हो गया। अब अंडे अब 50 की मुर्गी भी लाऊं मैं यार। इसको मैं बाद में कंटिन्यू करूंगा। तो आज की वीडियो पे शायद इतना ही रखना है एंड तब तक के लिए बाय बाय।